सबको मेरा प्यार भरा नमस्कार मैं हूँ आपकी अपनी शबाना शर्मा 27 अक्टूबर 2019 माँ लक्ष्मी और गणेश जी सरस्वती माँ के साथ हमारे सबके घरों में निवास करेंगे पधारेंगे उनके आभाव की तैयारी कर लीजिए उस तैयारी को करने से पहले गणेश वंदना गणेश जी को आह्वान करते हैं और उनसे प्रार्थना करते हैं वक्रतुण्डमहाकार्य सूर्यकोटि समप्रभा निर्विघ्नं मे दे सर्वकार्यशो सर्वदा ॐ गणपतये नमो नमः श्रीसिद्धिविनायक नमो नमः अष्टविनायक नमो नमः गणपति बप्पा मोरया ॐ गन गणपते नमो नमः श्रीसिद्धिविनायक नमो नमः अष्टविनायक नमो नमः गणपति बप्पा मोरया ओं गन गणपते नमो नमा